ना समझे पढ़ना जैसे एवरेस्ट चढ़ना अकेले जंग लड़ना I can't take it अब वेदांतु देगा प्रॉब्लम से छुटकारा एक समझ आएगा तो मजा आएगा तो समझ आएगा बेस्ट टीचर्स के गाइडेंस में पढ़ना इजीयर होगा एग्जाम में होल लाइफ अब से हर स्टूडेंट विनर होगा समझ आएगा तो Vedantu, learn live online. To attend a free live class, download the app now. Hi kids, good morning. Welcome to another super cool, super awesome and absolutely amazing session that we're going to be taking right now, right here. Good morning everybody, how are you doing? Good morning, good morning, good morning. It's a bright day, it's a beautiful day, it's a happy and a positive day. I'm so happy to be right here in front of you. I'm sure you've done human reproduction 1,000 times before. Yes, so our own, Vedantu's channel, Made Easy, has done human reproduction so many times. But I have brought human reproduction in a brand new packaging for you. I'm sure you've read it so many times, you must be wondering, अब दोबारा हम क्या पढ़े सो इट्स नॉट अबाउट द स्ट्रक्चर इट्स नॉट अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन इट्स नॉट अबाउट यू नो रिप्रोडक्टिव हेल्थ इट्स अबाउट हॉर्मोन्स ओनली हॉर्मोन्स मुझे अभी भी यकीन से पता है यकीन से कि आपने 10 लेक्चर ह्यूमन रिप्रोडक्शन के पढ़ लिए हैं बट इफ आई आस्क यू क्रिस्प क्वेश्चंस कॉन्साइज क्वेश्चंस टफ क्वेश्चंस ऑन टेस्टोस्टेरोन ऑन ईस्ट्रोजन ऑन प्रोजेस्टेरोन ऑन फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन ऑन ICSH यू विल गूफ अप एंड दिस इज एग्जैक्टली व्हाट द एग्जामिनर इज गोइंग टू डू द एग्जामिनर इज गोइंग टू ट्राई एंड कंफ्यूज यू सो दैट यू डोंट गेट अ प्लस 4 बट यू गेट अ माइनस 1 बट दिस इज व्हाट वी बायोटॉनिक विल नॉट लेट happen. Is that clear? So good morning. I know you've read this chapter so many times. Hello. Guaranteed 8 marks is what I can guarantee you will get from the mind maps in today's class because hormones, feedback mechanism, folliculogenesis, primordial, primary, secondary, tertiary. Don't be depressed, my dear. We are always there with you. In sabpe questions aayenge. So pranam, good morning. Salam alaikum. हाँ वालेकुम अस्सलाम मैं बोलूंगी जब आप मुझे सलाम वालेकुम बोलेंगे यस एवरीबॉडी सो विद दैट लेट्स स्टार्ट टुडे सुपर अमेजिंग क्लास एंड एनसीईआरटी रीडिंग इज गोना कम एट शार्प 9 o'clock इन द इवनिंग आई डोंट वांट एनीबॉडी टू मिस इट जसमीत अगर तुम 9 बजे नहीं आए तो देख लेना Yes, everybody, chaliye. So let's move ahead on human reproduction. Mind maps on human reproduction. You know about We Biotonic. You know about Teachers of Vedantu. We take our work with a lot of sincerity, with a lot of love, and with a lot of gratitude. Yes, everybody. So here on Vedantu Biotonic, I just want to tell you, let this be your one-stop destination for biology. And we will make sure that everything that you need to have in biology is provided to you. So make sure, my dear kids, you like, you share, and you subscribe our channel. I told you yesterday, each one share one, each one like one. So can I again appeal to you today, my dear kids? Would you go out and tell people about the phenomenal work that we are doing? Because we truly, truly, truly require a lot more love, right? This is Vedantu Biotonic Group and I'm so happy and so proud. बहुत सारे groups ऐसे हैं जो बहुत देर पुराने groups हैं, जो बड़े पुराने channels हैं bio के, even NEET के, उनसे ज़्यादा members हैं Vedantu Biotonic Group में. Can you imagine? That makes me so happy and so proud. Right everybody? Yes, Rida, I'll have a word with you. So please, Vedantu Biotonic जैसा awesome Telegram group इसको join करिए. This is your really one-stop destination for all your bio related queries, all your problems. Moving ahead, guys, this is how we work in a class. This is how our classes happen. Our live classes are super fabulous, super cool. 16 January, so on very popular demand, we are launching one more crash course. Can you imagine? The crash course which I'm handling in Vedantu has more than 200 students. Yes, and did we have a class on organisms and population yesterday, guys? Come on, my dear we Biotonians who are part of Vedantu crash course also, give me a high five there. Yes, and can you also imagine, परसों की जो मैंने crash course की class ली थी, तो परसों की crash course की class में 200 बच्चों का live feedback था, ma'am, हमें human reproduction के hormones कराओ, था कि नहीं था?
डिड आई लिसन टू यू, गिव मी अ हाई फाइव, यस. तो उन बच्चों ने बोला था मैम हमें ह्यूमन रिप्रोडक्शन के हॉर्मोन्स कराओ, और उन बच्चों ने मुझे कई ऐसे ऐसे आइडियाज दिए हैं और कुछ ऐसी ऐसी चीजें करने को बोली हैं जो मैं आपको करवाने वाली हूं, एंड यू विल बी टोटली अमेज्ड एंड फ्लोर्ड. कूल, चलो. So moving ahead, so these are our classes, super fundo, super cool classes with quizzes, with leaderboards, with live fastest finger first. They are just amazing. If you want to be a part of the crash course, you want to be a part of the class, there is a code called VDCC where you get big, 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 big discounts, right? So VDCC use kariye, and 30,000 ka crash course aapko just about 10,000 mein mil jayega. VDCC, Vani Dhinsa crash course. So with that, let's move ahead and let's start today's dhamakedar super amazing class. Also, plant morphology bhi karwa denge, Sejal, don't worry. Also, agar aapko micro courses lene hai, to uska bhi code hai VDMIC. And the micro courses are also just super amazing. So, chaliye shuru karte hai aaj ki class. Hormones, aaj ki class. Achha, how many of you are interested now? Ki full josh mein aapko mind maps banaye jaye. Chalo, everybody attendance and full josh and full energy, done. Good morning, Firoz. Thank you so much, my dear Firoz. Yes, chale aage. Can we move ahead? Chaliye. Okay, full josh. Hi, josh. Full energy in my class. Absolutely enjoying the class, understanding things. So this is something which is very confusing, right? Structure sabko pata hai, but this is something which is very confusing. Is that clear? Very confusing. Increase kab hoga, decrease kab hoga, source kaun hoga, regulation kya hogi, and effect. Ab aap hi mujhe batao, just tell me this one thing. Come on everybody, just tell me this one thing, and it's very important for you to know it. Kya regulation aur secretion pe questions aate hain? Yes ma'am, yes ma'am, right? Kya aapne effect pe questions dekhe hain? कि इफेक्ट क्या होता है, वो हार्मोन्स कहाँ जाते हैं, उन पे क्या इफेक्ट होता है, येस और नो, राइट? और इन इस चार्ट में से डायरेक्ट क्वेश्चंस आएंगे, तो पहले मैं आपको चार्ट करवाने वाली हूं. और देखो, कैन यू सी, मेल्स फीमेल्स में सेपरेट किया है, करेक्ट? बिकॉज आपने ICSH का सुना है, LH का सुना और FSH का सुना है. सारे बच्चे कंफ्यूज आ जाते हैं जब स्पर्मेटोजेनेसिस में ये तीनों ऑप्शन आती है, येस और नो? सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं जब स्पर्मेटोजेनेसिस में ये तीनों ऑप्शन आती है, से येस और नो? सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं जब स्पर्मेटोजेनेसिस में ये ऑप्शंस आती है, उनको समझ ही नहीं आता हो क्या रहा है. यस, ICSH कई बार वो गलत है. तो अभी सबसे पहले मुझे एक लाइक चाहिए, चलो वीडियो को लाइक अभी की अभी चाहिए, सेशन खत्म होने से पहले यार मुझे 1000 लाइक चाहिए आज की क्लास में. चलो, मेंटी क्विज कल होंगे, इसी के ऊपर मेंटी लूंगी, और सिर्फ हॉर्मोन्स वाले ह्यूमन रिप्रोडक्शन के टफ क्वेश्चन पे कल मेंटी होगा. आएगा मजा? आज पढ़ाऊंगी कल मेंटी. डन? यस यस. ICSH LH एक है नहीं है, तो ये सब मैं पढ़ाने वाली हूं. पहले मुझे वीडियो पे लाइक चाहिए. चलो, टीचर को भी जोश चाहिए. यस और नो कर दिया? हाउ मेनी स्टूडेंट्स इन माय क्लास नाउ? कितने बच्चे क्लास में? चलो, ओनली इन इंग्लिश, यू डोंट नो हिंदी? ओके, आई विल ट्राई एंड स्पीक मोर इन इंग्लिश. मजा आएगा, समझ आएगा. चलो, लाइक कर दिया, एंजॉय द क्लास नाउ. 499, ऑसम. आ जाओ, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हॉर्मोन, गोनैड्स. व्हाट आर गोनैड्स? अब कैन यू इमेजिन, इस चार्ट को मैं एक माइंड मैप में कन्वर्ट करती हूं, दिस इज माई गारंटी. लिख के ले लो, आज नहीं होगा मेरे पास आ जाना और मुझे बोलना मैम आप गलत पढ़ाते हो, मैं मान जाऊंगी. आज की क्लास में से यू विल गेट 2 MCQs इन द क्लास, दिस इज माई गारंटी. इस चार्ट में से ही 1 MCQ विल कम इन द एग्जाम, दिस इज माई गारंटी टू यू. नाउ डोंट चैट, रिलैक्स, सिट, enjoy, लर्न, ओपन योर NCERT और ओपन योर कॉपी, ठीक है? ओके, हिंदी इंग्लिश दोनों होगा, एंड नोट्स बना लो. गारंटी है इसमें से क्वेश्चन आएंगे. चलो, सो गोनैड का मतलब होता है सेक्स सेल्स या सेक्स ऑर्गन्स. दैट मीन्स जो हाइपोथैलेमस है वो आपका गोनाडोट्रोपिन हार्मोन रिलीज करेगा. गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, विच इज नथिंग बट इट विल गो एंड अफेक्ट द गोनैड्स. गोनैड्स आपके दो होते हैं. वन गोनैड इज द टेस्टिस, विच इज द प्राइमरी ऑर्गन बिकॉज इट प्रोड्यूसेज द गैमीट्स. द प्राइमरी ऑर्गन इज द वन विच प्रोड्यूसेज द गैमीट्स, एंड द अदर गोनैड कुड बी ओवरी in females. So you have
right? Gonads. So you have gonadotropin releasing hormones, right? Gonadotropin releasing hormones. Gonadotropin releasing hormones hypothalamus se kahan jayega? Pituitary pe. Kahan jayega? Pituitary pe. Gonadotropin releasing hormone hypothalamus se kahan jayega? Pituitary pe jayega. Where will it go from the hypothalamus? Pituitary. Aur pituitary badle mein kya secrete karega? This is the effect of the gonadotropin releasing hormone. What is the effect? The effect is that your pituitary will be stimulated by gonadotropin releasing hormone, and your pituitary will secrete either follicle stimulating hormone. Follicles are present in the ovary in various stages of development. So follicle stimulating hormone will go and stimulate the follicles, and luteinizing hormone, which peaks on the 14th day causing ovulation from the ovary. Is that clear? Done? Understood? Swag se karenge sabka swagat. Aap swag se pad lijiye pehle. Ab aa jaiye aap. To सबसे पहले हाइपोथैलेमस ने GnRH सिक्रीट किया, GnRH गया आपके पिट्यूटरी में, पिट्यूटरी में उसने सिक्रीट किया FSH और LH, राइट? अब देखो मैं FSH और LH के बारे में दोनों अलग अलग चीजें बताऊंगी, मेल्स के बारे में भी, फीमेल्स. तो दैट मीन्स ये दोनों हॉर्मोन्स किसने सिक्रीट कर दिए हमारे लिए? पिट्यूटरी ने. किसके इन्फ्लुएंस में सिक्रीट किए? अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ द गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हॉर्मोन. यस का नहीं? Understood? अब आपको फीडबैक पता है, मैंने आपको फीडबैक पढ़ाया था, बहुत अमेजिंग स्लाइड्स बनाई थी फीडबैक पे. याद करो थायराइड माइंड मैप बनाया था फीडबैक पे, वहीं से हमारे माइंड मैप्स की शुरुआत हुई थी. अगर कोई भी बच्चा क्लास में ऐसा है जिसने थायराइड ग्लैंड का फीडबैक मैकेनिज्म नहीं देखा है, इट इज माई रिक्वेस्ट टू यू, गो सी दैट. आई कैन गारंटी थायराइड ग्लैंड के फीडबैक के ऊपर एक क्वेश्चन एग्जाम में फ्रॉम एंडोक्राइन सिस्टम कम्स. 40% ऑफ क्लास 11th विल कम फ्रॉम ह्यूमन फिजियोलॉजी. डू यू रिमेंबर वी टुक सच अ ब्यूटिफुल क्लास ऑन थायराइड ग्लैंड? इकोलॉजी विल विल स्टार्ट फ्रॉम नेक्स्ट टू डेज, प्रॉमिस. डन डन एवरीबडी. सो इसको प्लीज आप देखिए, उस वाले वीडियो को प्लीज देखिए. डन एवरीबडी. तो ये इन्हीं में अगर टेस्टोस्टेरोन इंक्रीज होगा सो GnRH डिक्रीज होगा, अगर ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन इंक्रीज होगा तो फीडबैक मैकेनिज्म से GnRH डिक्रीज होगा. बट इफ ईस्ट्रोजन एंड सी, व्हेन द फीमेल गेट्स प्रेग्नेंट देयर इज प्रोजेस्टेरोन इन द बॉडी. व्हेन द फीमेल गेट्स प्रेग्नेंट देयर इज प्रोजेस्टेरोन इन द बॉडी. येस और नो? Hi Mansi, is there yes or no? So now or ovulation hona chahiye for 9 months. Do you need more ovulation to happen? No ma'am. Do you need any more ovulation to happen? No. So your GnRH level will come down, progesterone levels will increase. When progesterone levels are less, GnRH levels are high. When GnRH levels are low, progesterone level is high. Progesterone level low, GnRH level high. This is called a seesaw feedback mechanism. Is that clear? Correct? अब आपकी जो पिट्यूटरी है वो सिक्रीट करेगी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन. इस वर्ड से ही कितना कुछ क्लियर हो रहा है. जो आपकी ओवरी होती है, इट इज इन वेरियस स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट. आई विल शो यू ब्यूटिफुल चार्ट्स. आज की क्लास विल बी अमेजिंग क्लास. यू विल गेट द ट्रू स्पिरिट ऑफ अ गुड टीचिंग एक्सपीरियंस, राइट? अमेजिंग क्लास. जस्ट सो योर फॉलिकल्स हैव, your ovary has follicles in various stages. Some follicles are known as primordial, oldest. Then there are primary, then there are secondary, then there are tertiary, and then there is graafian follicle. This is folliculogenesis. Formation of the follicles or development of the follicles is called as folliculogenesis. Folliculogenesis occurs because of the follicle stimulating hormone. Stimulate. Does the thyroid stimulating hormone, I've taught you this when I did that, wo thyroid ke paas jayega? Thyroid secrete kar. Aapko aapke parents bolte hain pad lo. Lavanya pad kyun nahi rahe? Rajesh pad kyun nahi rahe? Pungolu padho. Aap pad rahe ho to aapko kitni irritation hoti hai. Pad to raha hu. Atika, why you not studying? Parents aake baar baar bolte hain yes or no, yes or no. Aapko kitni irritation? Pad to raha hu. Kyun baar
बार बोल रहे हो? यस अभिषेक और मॉम डैड सिर्फ एक ही बात बोल रहे हो, पढ़ रहे हो या नहीं? रात को 10 बजे खटखट, पढ़ रहे हो? सुबह 5 बजे पढ़ रहे हो? नहीं, डांस कर रहे हो? यस। सो सिमिलरली ये जो हॉर्मोन्स है ना, ये इसको स्टिमुलेट कहते हैं, ये जाकर उसको पीछे पड़ेगा। इसी कैटेगरी का हार्मोन होता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो थायराइड को बोलते हैं, थायराइड इरिटेट हो जाता है, तो जब इरिटेट हो जाएगा फाइनली वो T3 T4 सिक्रीट कर देगा। अंडरस्टूड? सो ये एंटीरियर लोब ऑफ द पिट्यूटरी, ये एक एमसीक्यू क्वेश्चन है। सबसे पहले मैं साथ साथ एमसीक्यूज भी मार्क करती हूँ, तो एमसीक्यूज में रेड कलर के स्टार बना रही हूँ, आई एम मेकिंग रेड कलर स्टार्स। फीडबैक मैकेनिज्म कब डिक्रीज होगा? एमसीक्यूज, हाइपोथैलेमस, FSH and LH from pituitary. Stimulate karega anterior lobe. Done. Is that clear? So ab wapas aa jaiye. Correct, poke. It's poke, poking. So in males, follicle stimulating hormone is stimulated by GnRH. In females also stimulated by GnRH. Yes or no? GnRH hi FSH ko release karvayega. GnRH FSH को रिलीज कराएगा। यस yes, अगर आपको कोई भी टफ क्वेश्चंस दिए हैं, मैच द फॉलोइंग दिया है, कुछ भी लिखा है, हु विल सिक्रीट FSH? ओनली वन पर्सन। सी दिस लाइन, डू यू सी दिस लाइन? GnRH इज गोइंग टू स्टिमुलेट FSH, ओनली वन लाइन। आपको कंफ्यूज करने के लिए दे माइट टॉक अबाउट सेक्शुअल ग्लैंड्स, आपको कंफ्यूज करने के लिए दे माइट टॉक अबाउट ग्लैंड्स, नथिंग। GnRH FSH रिलीज, नाइन शी हैज रिटन वेरी वेल, नेवर गेट कंफ्यूज। इनहिबिटेड इनहिबिन इज अ MCQ क्वेश्चन। मेल्स और फीमेल सिक्रीट करते हैं इनहिबिन, इनहिबिन इज योर नेगेटिव फीडबैक। FSH ज्यादा हो गया, इनहिबिन विल बी सिक्रीटेड। आपको आपके पेरेंट्स बोल रहे हैं, आप एक बार सुनोगे, दो बार सुनोगे, योर पेरेंट्स आर कंटिन्यूसली टेलिंग मी। और अगर आप सच्चे हो, हाँ लिसन टू मी, अगर आप सच्चे हो, आप वाकई में जेन्युइनली ऑनेस्टली पढ़ाई कर रहे हो, आप सच्चे हो, ठीक है, झूठे हो गए तो सुन पकड़े जाओगे तो सुन लोगे, पर अगर आप वाकई में जेन्युइनली पढ़ाई कर रहे हो, जेन्युइनली पढ़ाई कर रहे हो, आपके मम्मी पापा आ रहे हैं बार बार, पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, तो क्या करोगे आप? रिवॉल्ट मारोगे ना? Will you shout back? क्या है, कितना पढ़े? Yes or no? तो similarly, जब आ गया GnRH, FSH आ गया, बहुत release हो गया, बहुत ज्यादा हो गया, अब और नहीं चाहिए, और नहीं चाहिए, so वो revolt मारेगा, inhibit करेगा, stop, FSH को रोको, GnRH को रोको, so it could be टेस्टोस्टेरोन विच इज अ मेल हॉर्मोन, ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन। इस पे मैं माइंड मैप्स बनाने वाली हूँ नेक्स्ट स्लाइड में, राइट? मेल्स में क्या करवाता है FSH? स्पर्मेटोजेनेसिस, परमियोजेनेसिस थ्रू इफेक्ट ऑन नर्व सेल्स। बेसिकली स्पर्मेटोजेनेसिस अकर्स थ्रू क्यूबॉइडल सेल्स ऑफ द सेमिनिफरस ट्यूब्यूल्स। नर्व सेल्स, सर्टोली सेल्स, सस्टेंटिकुलर सेल्स। नर्व सेल, Sertoli cells and sustentacular cells help in development through nourishment. Right, everybody? Development through nourishment. Cuboidal cells आपके germinal cells होते हैं जो gametes produce करते हैं. Nerve cells, NSS. Nerve cells, sustentacular cells, Sertoli cells will help in development. Now, females stimulate follicle development, estrogen production and oocyte maturation. Is that clear? Follicles develop करवाएगा, जो मैंने आपको बोला primordial, primary, secondary, tertiary, ये सब काम करवाएगा. आज ये आप luteinizing hormone भी GnRH से stimulate होगा, anterior lobe ही secrete करेगी. और आपने सुना है इंटरस्टिशियल सेल्स के बारे में. नाउ मेल्स में मान लो ये एक सेमिनिफरस ट्यूब्यूल है और ये दूसरी सेमिनिफरस ट्यूब्यूल है. मान लो, कम ऑन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. और ये आपका बीच का स्पेस है, ये बीच की स्पेस है. दिस स्पेस इज कॉल्ड योर इंटरस्टिशियल स्पेस. व्हाट स्पेस? इंटरस्टिशियल स्पेस. इंटरस्टिशियल स्पेस में इंटरस्टिशियल सेल्स होते हैं. इंटरस्टिशियल सेल्स आर द वंस व्हिच सिक्रीट टेस्टोस्टेरोन. एंड आपको एक बात बताऊं, बड़ी मजेदार, हैव यू हर्ड ऑफ एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन? इस पे मैं माइंड मैप बनाने वाली हूं, राइट? ये जो तीनों सेल हैं, इनके पास एबीपी होगा. एबीपी, एबीपी न्यूज वाला एबीपी.
सुना है आपने, नर्व सेल्स के पास, सस्टेंटिकुलर सेल्स के पास और सर्टोली सेल्स के पास क्या होगा? एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन. क्या होगा? लिखो, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन. इट इज अ गारंटी दिस विल कम एज अ टफ लेवल एमसीक्यू इन द एग्जाम. सो टेस्टोस्टेरोन इज प्रोड्यूस्ड इन द इंटरस्टिशियल सेल. इंटरस्टिशियल सेल प्रोड्यूस टेस्टोस्टेरोन अंडर द इंफ्लुएंस ऑफ इंटरस्टिशियल सेल स्टिम्युलेटिंग हॉर्मोन ICSH. They produce testosterone. It is accumulated by androgen binding protein. Tanya Bansala ne theek likha hai. So it is bound in the nerve cell, sustentacular cell and Sertoli cell because yahan pe androgen binding protein hai. So in the nerve cells, the sperms become nourished. They develop. Is that clear? So this was about one part. Let us move ahead and do it. See? Androgens, estrogens, interstitial cells, progesterone, inhibin. समझ आ रहा है कि नहीं? Are you understanding? Andro, देखो, अगर मुझे लोहे को अट्रैक्ट करना है, if I have to attract iron, do I have to be a magnet? Do I have to be a magnet? Say yes, ma'am, no, ma'am. If I have to attract nails which are lying there, do I have to be a magnet? I'm reading your comments. Yeah? You have to click snapshots fast, fast, fast. Do I have to be a magnet? So if I have to, this is a nerve cell. This is how it looks. This is how it looks. And these are the gametes here, right? And these are the gametes here. You get my point, everybody? And they need to get developed. So this has to have to develop them. Ye to chahiye na unko develop karne ke liye. You need them. You need them, right or wrong. So it will also have a protein called androgen binding protein because this is a androgen. It's a male hormone. It's referred to as an androgen. So it will have an androgen binding protein. Let's say there's a space outside. Let me call it interstitial space. Outside space, interstitial in between. There's an outside space. Interstitial space mein interstitial cells hai. We have interstitial cells here. Interstitial cells are stimulated by interstitial cell stimulated hormone IA. Interstitial cell ne testosterone release kiya. Testosterone, let us say, is your iron. Androgen binding protein is your magnet. So easy. I'm sure nobody has taught you like this. And they will go here. So testosterone yahan par accumulate hoga. ये क्या सेल की बात कर रही हूं मैं? अंडरस्टैंडिंग, राइट? इट्स ऑल्सो कॉल्ड एज लेडिग सेल्स. दे आर ऑल्सो रेफर टू एज लेडिग सेल्स. एंड कैन आई कॉल इट नर्स सेल बिकॉज इट इज नर्सिंग द स्पर्म्स? कैन आई कॉल इट सस्टेंटिक्यूलर सेल्स? एंड कैन आई कॉल इट वन मोर नेम, सर्टोली सेल्स? पिन ड्रॉप साइलेंस. And yahan pe jab testosterone accumulate hoga, it will develop the gametes. Because gamete development ke liye, I require testosterone. It will develop the gametes. Simple. Did you understand? Did you understand? So interstitial space, why is it called interstitial? Ek aur cheez bata deti hu, kyunki iske aas paas kya hai ye? ये कौन है इसके आसपास? ये बीच का सेल है ना, इंटरस्टिशियल. तो इंटरस्टिशियल मींस बीच का. ये आसपास कौन है? आसपास कौन है? किसके बीच की जगह है? किसके बीच की जगह है? विच मिडल थिंग इट इज? व्हाट इज सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में देर आर सेल्स. सो लेट मी मेक अ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल. व्हाट इज द एपिथेलियम ऑफ द सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल? क्यूबॉइडल सेल्स. दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज, what are they also called as? Also known as germinal cells. 500% MCQ question. Germinal cell is squamous epithelium, stratified squamous epithelium, right? 500% MCQ question. Germinal epithelium. They produce gametes. This matures gametes. अब तो मैं आपको प्राइमोर्डियल, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी ऐसे करवाऊंगी कि 500% क्वेश्चन
सॉल्व होंगे एग्जाम में. सो व्हेन आई से प्लस 8 मार्क्स आई मीन प्लस 8 मार्क्स. व्हेन आई एम सेइंग इट इज प्लस 8 मार्क्स राजेश रोशन आई मीन यू विल गेट प्लस 8 मार्क्स. इज दैट क्लियर? सो आई विल से आई विल जस्ट मार्क 1 2 3 4. सबसे पहले सिग्नल आया सेमिनिफेरस ट्यूबुल में 1. सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स के पास क्यूबॉइडल सेल्स हैं 2. दे प्रोड्यूस्ड गैमेट्स नंबर 3. द गैमेट्स नीड टू बिकम मैच्योर. सो फॉर मैच्योरेशन दैट मीन्स दे नीड टू गो टू नर्व सेल्स नंबर 4. नर्व सेल्स आर ऑल्सो नोन एज नर्व सेल्स, सस्टेंटिकुलर सेल्स, सर्टोली सेल. दो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बीच की स्पेस को इंटरस्टिशियल स्पेस कहते हैं. फ्रॉम द इंटरस्टिशियल स्पेस टेस्टोस्टेरोन इज प्रोड्यूस्ड नंबर 5. टेस्टोस्टेरोन एक्यूमुलेट्स इन द नर्व सेल बिकॉज ऑफ एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन नंबर 5. नो, नंबर 6. नंबर 6. एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन्स एक्यूमुलेट द टेस्टोस्टेरोन व्हिच इज प्रोड्यूस्ड हियर. इंटरस्टिशियल सेल प्रोड्यूस कर रहे हैं, एक्यूमुलेट हो रहा है नर्व सेल में, एक्यूमुलेट नंबर 7. एंड विच हेल्प्स इन डेवलपिंग द गैमीट नंबर 8. सिंपल, अंडरस्टूड? अंडरस्टूड? नाउ जस्ट डू 1 2 3 4 5 6 7. टेस्टोस्टेरोन इज एंड्रोजन, हेंस इट विल गो टू एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन. डू 1 2 3 4 5 6 7 एंड गिव मी अ हाई फाइव. डू 1 2 3 4 5 6. डू इट, लेट्स डू इट अगेन. Seminiferous tubules have cuboidal cells. Seminiferous tubules have cuboidal cells. They produce gametes number 3. They produce gametes which is sperm. It needs to go to nerve cell or sustentacular cells or Sertoli cell to become mature. Number 4. 1, 2, 3, 4, high five. Right? So, एक और काम करो. हाउ मेनी लाइक्स ऑन द वीडियोस? हाउ मेनी लाइक्स ऑन द वीडियो? 1 2 3 4 5 6 7. कम ऑन, कम ऑन एवरीबडी. सो 1, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैव क्यूबॉइडल सेल्स. 1 ट्यूब्यूल्स के पास क्यूबॉइडल सेल है. आई एम राइटिंग वन मोर टाइम फॉर यू. क्यूबॉइडल सेल्स ने प्रोड्यूस किया स्पर्म्स. नाउ यू नीड टू मैच्योर देम. फॉर मैच्योरिंग यू टेक देम टू नर्व सेल्स. डन? फॉर मैच्योरेशन यू टेक देम टू नर्व सेल्स. अब नर्व सेल्स को क्या चाहिए? वन साइड, नर्व सेल्स को चाहिए टेस्टोस्टेरोन फॉर मैच्योरिंग. यू रिक्वायर टेस्टोस्टेरोन फॉर मैच्योरिंग. Right? Do you require testosterone for maturing? Yes. Testosterone कहां से आएगा? Interstitial cell. उसको stimulate कौन करेगा? Interstitial cell stimulating hormone. वो बना देगा आपके लिए testosterone. और nerve cell बना देगा आपके लिए androgen binding protein. This is androgen. ये इधर आ जाएगा. Maturation हो जाएगी. Understood? Right? Cuboidal epithelium produce करेगी. चलो click a snapshot. चलो क्लिक अ स्नैपशॉट. डन. पॉइंट 3 कुछ नहीं है, जर्माइनल एपिथिलियम गैमीट बनाएगी. जर्माइनल एपिथिलियम ही तो गैमीट बनाएगी. पॉइंट 3 है. डन एवरीबॉडी, क्लियर? सो दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. तो आप ये सोचो, अगर अभी तक आपको ये नहीं पता था और आप कम से कम 10-10 लेक्चर रिप्रोडक्शन के लगा चुके थे, फिर भी आपको अभी तक ये क्लियर नहीं था, तो इसके ऊपर तो कम से कम 4 या 5 बार MCQs आ चुके हैं. समझ में आ रहा है? आर यू अंडरस्टैंडिंग माई पॉइंट? एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, यस, पे MCQs आते हैं. यू आर लेट, डोंट वरी, सी द रिकॉर्डिंग्स अगेन. इज दैट क्लियर? समझ में आया आप लोगों को? तो ये एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन मैच्योर करता है गैमीट्स को, हमें चाहिए होता है. इट इज अ मैग्नेट, दिस इज आयरन. ये इंटरस्टिशियल स्पेस में बनता है, ना कि अंदर बनता है. इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट. इस पर बहुत MCQs आते हैं. मैंने तो ह्यूमन रिप्रोडक्शन आपको करवाया ही नहीं था, दैट यू हैव ऑलरेडी डन इट. फिर कल मुझे बच्चों ने बोला दैट मैम एक बार हॉर्मोन्स करवा दो, तो मैंने हॉर्मोन्स करवाए. और सबसे इंपॉर्टेंट बात है बेटा, इसके ऐसे जो डिटेल्स है ना, ये NCERT के बीच बीच में लिखे हैं.
ये जो डिटेल्स हैं ये एनसीईआरटी के बीच में लिखे हैं. आपको पता है 99.9% ऑफ द पेपर इज मेड बाय एनटीए फ्रॉम एनसीईआरटी. डू यू नो इट? Do you know this? Yes or no? पहले मुझे बताओ. 99.9% of the paper is made by NTA on from directly from NCERT. पता है आपको या नहीं पता मुझे ये बता दो पहले. पता है? Right? Do you know this? From this book? And do you also know it is a very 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 in fact you can make it infinity tough book to decode. Isme kya likha hai kya nahi likha hai samajh hi nahi aata hai. Right? The session started sharp at 10 like always. So I am going to pick up the most difficult topic, that is genetics. Most difficult topic. To main aapko NCERT ke PDF se padhaungi, real book se. ऐसा नहीं, आप भी रियल बुक लेकर बैठना, मैं भी रियल बुक लेकर बैठूंगी एंड मैं उसमें आपकी सारी मार्किंग करवाऊंगी. ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है. इज दैट क्लियर? रियली 99.9%. सिर्फ ह्यूमन फिजियोलॉजी में कुछ क्वेश्चन है जो बाहर से आएंगे, 100% आएंगे. सो यू विल हैव टू अटेंड टूडेज क्लास. 9 बजे आप कहीं भी हो, कोई भी क्लास चल रही हो, कुछ भी दिन दुनिया में हो रहा हो, राइट? एंड यू हैव टू अटेंड अ लाइव सेशन सो दैट यू कैन टॉक टू मी, इंटरैक्ट विद मी एंड आई कैन गेट इट मार्क्ड, राइट? बाद में नहीं देखना है, लाइव अटेंड करना है. रात को 9 PM है. दिस इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज. एंड सबसे सुबह की क्लास अटेंड करो, नहीं करो नो प्रॉब्लम, रात का 9 बजे यू हैव टू अटेंड द क्लास. इज दैट क्लियर? अंडरस्टूड? चले आगे. शुड वी स्टार्ट विद आवर लेक्चर? यू हैव टू अटेंड द क्लास. इट इज एट 9 PM. सो दैट आप में से कोई, सारे बच्चे कोई एग्जाम दे रहा है, कोई कॉलेज में है, कोई प्रैक्टिकल कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, आप वापस घर आ जाओ शार्प 9 PM आज. अरे मतलब आपको टाइम टेबल ही नहीं पता चलता क्लास का. मैंने टीजर बनाया था 2 दिन पहले, आज 9 PM. अंडरस्टूड? टुडे 9 PM, शार्प एट 9 PM टुडे. एनसीईआरटी मार्किंग सीरीज. एंड ऐसा नहीं होगा एक दिन में, आप सोचना एक दिन में अगर मैं आपको सिर्फ 4 पेज कराऊंगी ना, उन 4 पेज से 40 MCQ आए होंगे. सो पिछले 15 ईयर्स के MCQs मैं आपको मार्क करवाने वाली हूँ. 15-20 ईयर्स के MCQs, वी विल मार्क देम ऑन योर NCERT. इज दैट क्लियर? आज शाम को 9 बजे. चलिए आगे बढ़ते हैं. तो यहाँ पे आ जाइए आप, एंड्रोजेंस, राइट? I will reply. I'll reply on Telegram group. मैं कर भी रही हूँ reply बहुत लोगों को mails का, पर बहुत mails आ रही हैं, बहुत Telegram आ रहे हैं, मैं सबके reply कर दूंगी. Don't worry. आ जाओ. Come back. So androgens. Androgens कहाँ से secrete होते हैं? Androgens कौन होंगे आपके? अब ये direct questions हैं NCERT से, आपको easily answer हो जाएंगे. What are androgens? Testosterone. अभी हमने देखा who releases testosterone? Who releases testosterone? Who will release it? अब अगर इसके साथ ऑप्शन होगा हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी, विल यू, थैंक यू प्रगति, विल यू गेट कंफ्यूज्ड? विल यू गेट कंफ्यूज्ड? इंटरस्टिशियल सेल्स, लेडिग सेल्स, विल यू, यस, विल यू गेट कंफ्यूज्ड? नो. इट इज स्टिम्युलेटेड बाय, इट इज स्टिम्युलेटेड बाय ल्यूटिनाइजिंग हॉर्मोन. इट एस्टैब्लिशेस एंड मेंटेन सेकेंडरी कैरेक्टर्स, राइट? What does testosterone do? All your secondary sexual characters, your beard, your mustache, right? Promotes mature. Now, ये तो इतना, ये तो class 10th का question है. Class 10th, ये है NEET का question, NEET का. NEET question number 1. Is that clear? Let's target for 1000 likes, guys. Let's target for 1000 likes. Yes or no? Did I tell you it will cost? और कहाँ होगा? Place? Tell me the place. चलो जल्दी. At which place? Come on. Nerve cells, sustentacular cells. Is that clear? Yes. And it will inhibit negative feedback. अब मैं negative feedback के आपको charts करवाने वाली हूँ, क्योंकि आपके NEET exam में feedback के charts आते हैं. So feedback के charts आएंगे आपके NEET के exam में. Is that clear?
और मुझे एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करनी है, पर मैं सोच रही हूँ वो बहुत बड़ी अनाउंसमेंट मैं आपको शाम को 9 बजे करूँ। बहुत बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है, राइट? तो शाम के 9 बजे का लेक्चर बिल्कुल मिस मत करिएगा। इन द मिडल ऑफ द फर्स्ट 5-10 मिनट्स ऑफ द इवनिंग क्लास वी विल डू अ मेजर अनाउंसमेंट। यस, फीडबैक के चार्ज पे एमसीक्यूज आते हैं। चलिए, ईस्ट्रोजन्स कौन सिक्रेट करेगा? फॉलिकल सेल्स ऑफ ओवरीज। हैव यू एवर हर्ड ऑफ थीका एक्सटर्ना, थीका इंटरना? ये वो चीजें मैं अभी पढ़ाऊंगी आपको। कॉर्पस लूटियम, प्रोजेस्टेरोन, 5000 times एमसीक्यू क्वेश्चन, 5000 times एमसीक्यू क्वेश्चन, कम ऑन एवरीबडी। स्टिम्युलेटेड बाय फॉलिकल स्टिम्युलेट, कैन यू सी द डिफरेंस? हैव यू बीन एबल टू सी द डिफरेंस? से यस मैम, नो मैम। हैव यू सीन द डिफरेंस? Did you see the difference? Come on, Digya, difference? Yes, stimulate LH secretion at high levels, establish and maintain secondary sexual characters. ये class 10th के question है। Repair and growth of endometrium. Endometrium को control करते हैं progesterone and estrogens, not follicle stimulating hormone. फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का कोई लेना देना नहीं है एंडोमेट्रियम से। इज दैट क्लियर? इज दैट क्लियर? नाउ आई विल गिव यू अ वेरी प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन फॉर इट। हैव यू हर्ड ऑफ अ डिजीज कॉल्ड पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज? हैव यू हर्ड ऑफ अ डिजीज कॉल्ड पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज? से यस मैम, नो मैम। हैव यू हर्ड ऑफ अ डिजीज कॉल्ड पीसीओडी? सो पीपल, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज, राइट? आई डोंट नो इफ योर टीचर्स हैव टॉट यू दिस और नॉट। सो द वर्ड टू बी रिमेंबर्ड हियर इज O, and this has a problem with endometrial lining because ovary ही estrogen progesterone secrete करेगी। Hypothalamus की disease नहीं है, pituitary की disease नहीं है, hypothalamus की disease नहीं है, pituitary की disease नहीं है, ovary की disease है, और ovary ही estrogen progesterone secrete करती है, इसीलिए endometrium की lining में problem होती है। Is that clear? इसीलिए एंडोमेट्रियम की लाइनिंग में प्रॉब्लम होती है। Understood everybody? Done? Is that clear? If it is related to hypothalamus, if it is related to pituitary, it may or may not directly influence the endometrium. But if it is related to the ovary, 100% it will influence the endometrium. Because endometrium is affected by estrogen and progesterone. And estrogen and progesterone are released by the ovaries. Understood? Progesterone कॉर्पस लूटियम सिक्रीट करता है, ओवरी। ग्राफियन फॉलिकल जब बर्स्ट हो जाता है, ग्राफियन फॉलिकल जब बर्स्ट हो जाता है तो वो कॉर्पस लूटियम सिक्रीट करता है, स्टिमुलेटेड बाय ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, क्योंकि 14th डे को ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन नहीं बर्स्ट करवाया है। और प्रोजेस्टेरोन इज फॉर मेंटेनेंस ऑफ प्रेगनेंसी। हैव यू हर्ड ऑफ सम पीपल हु लूज देयर चाइल्ड इन द फर्स्ट ट्राइमेस्टर? हैव यू हर्ड ऑफ इट? सम पीपल हु लूज देयर चाइल्ड in the first trimester, they have, you know, a termination of pregnancy. It's not medical termination of pregnancy, it's a natural termination of pregnancy. Have you heard of this? Have your teachers taught you this? Yes, everybody, that happens because of progesterone always. And when the doctor thinks, if the doctor is thinking that the child could be lost, the doctor always gives injections of progesterone. So progesterone helps in maintenance of pregnancy. This question has come at least 10 times. Maintenance of pregnancy. Pregnancy wo fetus ko nourish nahi karega, fetus ko aise kuch nahi karega. It will maintain the endometrium. Agar progesterone kam hai, to endometrium shed ho jayegi. अगर प्रोजेस्टेरॉन कम है तो एंडोमेट्रियम शेड हो जाएगी। दैट इज व्हाई थ्रू आउट द 9 मंथ्स प्रोजेस्टेरॉन के लेवल्स बहुत हाई हैं। हर एक चीज को ऐसे जब तक प्रोजेस्टेरॉन के लेवल्स हाई है ना, आप समझो इस बात को, ऑक्सीटोसिन और प्रोलैक्टिन के लेवल्स कम होते हैं, समझे? तो जब प्रोजेस्टेरॉन कम हो जाएगा 9th मंथ के एंड में, ऑक्सीटोसिन प्रोलैक्टिन के बढ़ जाएंगे। ऑक्सीटोसिन फिर यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस कराएगा, प्रोलैक्टिन मिल्क फॉर्मेशन करवाएगा। इट्स सो सिंपल। डिड यू अंडरस्टैंड? Oh, thank you so much, Anand Sharma. Understood. Progesterone maintain karega first month, second month, third month, fourth month, fifth month, sixth month, seventh month, eighth month, ninth month. Ninth month mein jab progesterone kam hoga, to oxytocin aur prolactin badhega. Samajh mein aaya? पहले महीने में आप प्रोलैक्टिन बढ़ाकर क्या करोगे? पहले महीने में आपको फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स थोड़ी ना करना है, मसल्स का कॉन्ट्रैक्ट थोड़ी ना करना है, वो आपको 9th मंथ में करना है। डिड यू अंडरस्टैंड? डिड यू अंडरस्टैंड? सो दिस इज हाउ
progesterone increases. In the ninth month, when it starts to decrease, then your prolactin and your oxytocin increase. Is that clear, everybody? In cheezon pe application type ke MCQs exam mein 100% aayenge. Inhi cheezon mein Ashu, application type ke MCQs aayenge. Understood, Shruti? Did you understand? Aur yahi, dekho beta, NCERT mein problem pata hai kya hai? Wahan ek line mein na, char concept bol diye gaye. ठीक है मुझे तो कई बार ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा सुपर इंटेलिजेंट लोगों ने बैठ के एनसीईआरटी लिखी है यस साक्षी तो एनसीईआरटी की एक एक लाइन में ना तीन तीन चार चार कॉन्सेप्ट छुपे हुए हैं तो टीचर का काम पता है क्या है यू अंडरस्टूड फीडबैक मैकेनिज्म थैंक यू अरुणिमा और फीडबैक मैकेनिज्म पे 100% एमसीक्यू आएगा डन तो एक एक लाइन में तीन या चार चार मैं अभी बता रही हूँ कॉर्पस एल्बिकन्स क्या है तीन तीन चार चार कॉन्सेप्ट समझ में छुपे हुए हैं इज दैट क्लियर तो इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को आपको पता है यू नो इट बट वो ऐसे ट्विस्ट होकर पढ़े कि आपको क्लियरली समझ में नहीं आ रहा अंडरस्टूड इज दैट क्लियर अंडरस्टूड Is that clear? तो इसीलिए बहुत जरूरी है थैंक यू शिवांश बहुत जरूरी है दैट यू अंडरस्टैंड एंड गाइज 338 मोर लाइक्स प्लीज एक और चीज बच्चों आप मुझे जो टाइम बोलोगे मैं क्लास ले लूंगी मुझे पता है मेरे 200 बच्चे हैं क्रैश कोर्स में जो रात को 9 बजे जिनको प्रॉब्लम होगी तो क्या मैं 12 बजे लूँ सुबह 9 बजे ले लूँ कितने बजे क्लास लूँ आप बताओ आप जो बोलोगे यार उतने बजे क्लास ले लेंगे अंडरस्टूड Understood, चलो सो वी हैव अंडरस्टूड दिस अच्छा एक चीज और कैन यू सी आई हैव गॉट अ इंजरी हियर तो यहां पर बहुत पहले मुझे चोट लगी थी एंड देयर इज अ स्कार टिश्यू एक छोटा सा स्कार टिश्यू है तो टुडे आई विल रन वन मोर पोल तो जब कॉर्पस लूटियम फाइनली देखो कॉर्पस लूटियम फाइनली एक स्कार बन जाता है स्कार एक छोटा सा स्कार रह जाता है 3 पीएम पोल में तो आपने 9 पीएम बोला है उस स्कार टिश्यू को कॉर्पस एल्बिकन्स कहते हैं ठीक है आज 9 बजे आ जाओ आज 9 बजे आ जाओ आज हम 9 बजे रखते हैं क्लास आज 9 बजे आ जाओ ठीक है आज 9 बजे आ जाओ अगली क्लास हम 3 पीएम पे कर लेंगे ठीक है डन आज 9 बजे आओ आज कोई मिस नहीं करेगा क्लास कुछ भी हो आज फर्स्ट क्लास है आज मुझे अगर आज आप 700 नहीं आए तो मैं डिसकंटिन्यू कर दूंगी यस यू हैव टू शो सम सपोर्ट I want 700 students in the class today. If you don't come at 9 p.m., 700 students, I will not take the class. Done? मुझे भी तो थोड़ा हौसला चाहिए. सुबह 10 बजे से रह के रात को 11 बजे तक मैं continuous बोल रही हूँ. I also need your support. Yes or no? अगर आज क्लास में 700 बच्चे नहीं आए, तो मैं NCERT सीरीज नहीं लूँगी. मुझे भी I also need support, yeah. Yes, everybody, you have to come for the lecture. चलो आ जाओ. सुबह 9 o'clock आई कम टू द ऑफिस रात के 11 बजे तक ऑफिस में इतने 12-15 घंटे सारा दिन ऑफिस में आई ऑल्सो नीड योर सपोर्ट वी बायोटॉनिक वेन वी आर अ फैमिली आई ऑल्सो नीड योर सपोर्ट सो यू हैव टू कम डन पक्का प्रॉमिस चलिए लेट्स मूव अहेड लेट्स कम टू इनहिबिन इनहिबिन हमेशा रोकेगा इसके नाम से ही थैंक गॉड इसका नाम ईजी है इसके नाम से ही पता चल जाता है दैट इट विल ऑलवेज स्टॉप इनहिबिट करेगा इट्स ऑलवेज गोइंग टू स्टॉप राइट एवरीबडी सो सर्टोली सेल्स ऑफ द टेस्टिस बेटा ये जो लिखा है ना मैंने ये इतनी बार एमसीक्यू में आया हुआ है इतनी डिटेल्ड क्लास है टेस्टिस में इनहिबिन कौन सिक्रीट करेगा क्वेश्चन में आ जाएगा अब आपको ये पता है कि इनहिबिन सिक्रीट होगा पर इनहिबिन सिक्रीट कौन करेगा टाइम टाइम फिस राइट पक्का खुशी पक्का सर्टोली सेल्स एंड ओवरीज में कौन करेगा Follicle cells. Understood? Please remember this. Corpus albicans पता चल गया scar. कई लोगों के आपने ये देखे कई लोगों के आपने देखे eyebrows पे कट लगा होता है एक scar होता है ऐसे line हो जाती है eyebrows पे कट लग जाता है So that's a scar tissue. तो ये ovary है ना जहां जहां से वो फटी क्योंकि graafian follicle will burst to release the egg. तो जहां जहां से वो फटेगी बेचारी ovary वहां पे एक छोटा सा scar रह जाएगा उस scar tissue को corpus albicans कहते हैं That scar tissue is called corpus albicans right and Sertoli cells of the testis will stop all of this secrete inhibin follicle cells of the ovary will secrete inhibin right so when you have enough number this is again feedback mechanism when you have enough testosterone enough estrogen enough preprogesterone you need to stop it it will stop FSH dekho beta agar pregnancy ho gayi you need to understand agar pregnancy ho gayi
यू नीड एनी मोर एग्स, से येस और नो. सान्या माई डियर चाइल्ड, सान्या एस एम, राइट? डू यू नीड एनी मोर डाउट्स? डू यू नीड एनी मोर एग्स? नो. डू यू नीड एनी मोर एग्स? नो. तो एफ एस एच को कम होना है. प्रोजेस्टेरॉन बढ़ेगा मतलब प्रेगनेंसी ही, तो एफ एस एच का लेवल कम होगा. अंडरस्टूड एवरीबडी? एंड पॉसिबली जी एन आर एच ऑल्सो. डिड यू अंडरस्टैंड दिस? येस. एंड आई वॉन्ट योर सपोर्ट गाइज. आई एम रोलिंग ऑन सो मेनी सीरीज. आई एम अ सिंगल पर्सन इन दिस चैनल जिसके बेचारे कंधों पर पूरे चैनल का जोर है. वी डू, हाउ मेनी बायो टीचर्स डू हैव ऑन दिस चैनल गाइज? ओनली वन. सो आई वॉन्ट योर सपोर्ट. एंड आई नो यू आर माई फेवरेट फेथफुल स्वीट काइंड ऑनेस्ट स्टूडेंट्स, राइट एवरीबडी? So, you will come. Click a snapshot. 700 likes. Come on, guys. Show me 300 more. And I want support for a 9 p.m. class. I have to have maximum students on board for the 9 p.m. class. Come on, click a snapshot. Done. चलिए, सो लेट्स मूव अहेड. लेट मी टेल यू फीडबैक के चार्ट्स. अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किए तो आपको पता है ये वाले चार्ट्स ब्लैक एंड व्हाइट में आते हैं. देखो, ये सेम चार्ट्स ब्लैक एंड व्हाइट में आते हैं. आपको बोल देते हैं यहां क्या होगा, यहां क्या होगा. देखे आपने ये वाले चार्ट्स? हैव यू सीन देम? These charts come in black and white, yes or no? Hi Amir. So hypothalamus ne secrete kar diya aapka GnRH. GnRH chala gaya anterior pituitary. Anterior pituitary ne secrete kar diya FSH aur LH. LH gaya aapke Leydig cells mein. Dekho Leydig cells, inka ek aur naam kya hai? Inka ek aur naam kya hai? Kya hai ek aur naam? ICSH, yes or no? सर्टोली सेल्स, राइट? टेस्टिस में ये स्पर्मेटोजेनेसिस करवाएंगे, लेडिक सेल्स सिक्रीट करवाएंगे. सो लेडिक सेल्स ने आपका सिक्रीट, अब देखो बेटा, सर्टोली सेल स्पर्मेटोजेनेसिस और लेडिक सेल टेस्टोस्टेरोन. तो स्पर्मेटोजेनेसिस जब ज्यादा हो गया, इनहिबिन कौन सिक्रीट कर रहा है? इनहिबिन कौन सिक्रीट कर रहा है? कौन सिक्रीट कर रहा है इनहिबिन? इनहिबिन कौन सिक्रीट कर रहा है? Understanding, interstitial cells will be stimulated by interstitial cell stimulating hormones. Inhibin कौन secrete कर रहा है? Is it Sertoli cells? It's a direct MCQ. और पता है होता क्या है, जब पांच या छह सेल लिखे होंगे ना, वहां पांच या छह सेल लिख दिए होंगे, क्यूबॉइडल सेल इंटरस्टिशियल सेल, आपको आते हुए भी कंफ्यूज हो जाओगे. दिस इज हाउ यू मेक नोट्स. सो रिमेंबर दिस. Testosterone and inhibit the secretion of GnRH by the hypothalamus and LH and FSH by the pituitary. तो ये inhibin जाएगा hypothalamus के पास, hypo को बोलेगा GnRH कम करो, और ये जाएगा pituitary के पास, pituitary को बोलेगा FSH oblique LH oblique ICSH को कम करो. Simple. inhibin के double role है, डबल रोल है गाइस. 270 मोर लाइक्स, 270 मोर, विल क्रॉस 1000 प्लीज. बड़ी मजेदार क्लास है, मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है आज की क्लास में. आपको आ रहा है? माय हेयर लुक गुड? मेरे को लग रहा है बहुत चिपके हुए लग रहे हैं. नेवर माइंड, नेवर माइंड. आई ऑलवेज फील दिस इज व्हाट मैटर्स. दिस इज जस्ट गॉड्स गिफ्ट, राइट? डजंट मैटर. चले आगे. Now look at this amazing photograph. अब इसके साथ में यहां पे मैं माइंड मैप बनाऊंगी यहां पर, तो ये कॉपी करो. इसका पहले ब्लैंक स्नैपशॉट ले लो, ब्लैंक स्नैपशॉट ले लो, ब्लैंक स्नैपशॉट ले लो. यस, चलो आ जाओ. ओ ओ, व्हाट हैपेंड? और ये देखो, ये देखो, ये पूरा आपको समझाना है, पर मुझे लगता है वील हैव टू ब्रेक द क्लास एंड प्रोबेबली कंटिन्यू इन द नेक्स्ट क्लास. देखते हैं, कोशिश करते हैं, कोशिश करते हैं. कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती. यस और नो? यस. सो कीप वर्किंग हार्ड. कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती. यस. और अच्छा, एकता ने एक बहुत अच्छा कमेंट लिखा है. कितने लोगों को लग रहा है पहले ह्यूमन रिप्रोडक्शन में लगता था सब आता है? कितने लोगों को लग रहा है आज मैं बायोटेक करवाने वाली थी वैसे, पर मैंने लास्ट मिनट अपने क्रैश कोर्स वाले बच्चों ने जब मुझे बोला मैम हमें तो कुछ आ ही नहीं रहा है, कितने लोगों को पहले लग रहा था ह्यूमन रिप्रोडक्शन में सब आता है, आज लग रहा है ओ माय गॉड. Yes or no? कि यार ये क्या है, ये क्या हो गया, इतना कुछ आता था. फीडबैक मैकेनिज्म. मैंने क्या आपको स्पेसिफिक डिटेल्स दिए? बहुत स्पेसिफिक. सर्टोली सेल ये करेगा, ये वाला सेल ये करेगा,
क्या मैंने आपको बहुत स्पेसिफिक डिटेल्स दिए? फीडबैक मैकेनिज्म बहुत, बेटा जब मैं अभी अभी तो आप सोचो मार्च और अप्रैल में आपके ऊपर ऐसे होने वाला है, रोज एक बॉम्ब फटेगा. यस आई नो जसमीत सेठी, क्लासेस आर वेरी इंपॉर्टेंट. यस चलो आ जाओ, 9 बजे की क्लास आपने मिस नहीं करनी है, बस बिल्कुल मिस नहीं करनी है, राइट? अरे यार ग्रीना, आई नो ग्रीना, चलो आज का दिन देखते हैं, देन आई ट्राई एंड शिफ्ट द क्लास अ लिटिल अप एंड डाउन. यस, पर आज की क्लास आप लोगों ने अटेंड करनी है. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट ऑल ऑफ यू कम एंड अटेंड द 9 o'clock क्लास, सो दैट आज की क्लास में मैं, पता क्या, व्हाई एम आई फोर्सिंग यू, बिकॉज आज की क्लास में मैं पहले आपको एनसीईआरटी डीकोड कैसे करते हैं ये समझाऊंगी, उसके बाद पढ़ाना शुरू करूंगी. समझ रहे हो, मैं सीधा बुक पढ़ाना नहीं शुरू करूंगी. एनसीईआरटी पे कैसे कॉन्सेप्ट्स आते हैं, किन चीजों पे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, वो मैं आपको पहले समझाऊंगी. सो दैट इज व्हाई आई एम लेइंग एम्फेसिस इन टुडेज क्लास, एंड स्पेशली जेनेटिक्स की क्लास है. आपको पता है जेनेटिक्स में से कितने एमसीक्यूज आते हैं, राइट? चलिए आ जाइए. सो पूरी, और ये मेरी गारंटी है, एनसीईआरटी मार्किंग सीरीज से 100% क्वेश्चंस आएंगे. चलो, सो ये आपका हाइपोथैलेमस है, आपको पता ही है हाइपोथैलेमस. हाइपोथैलेमस ये आपका एंटीरियर पिट्यूटरी पोस्टीरियर पिट्यूटरी, ये सब आपको पता होना चाहिए अच्छे से, राइट एवरीबॉडी? तो अब हम आ जाते हैं, ये आपका एंटीरियर पिट्यूटरी, आपका पोस्टीरियर पिट्यूटरी, ठीक है? तो आपके एंटीरियर पिट्यूटरी से आ गया FSH और LH. FSH क्या करेगा? फॉलिकल स्टिम्युलेट, डेवलपमेंट ऑफ ओवेरियन फॉलिकल्स. क्या ऑर्डर होता है? प्राइमोर्डियल. इस पे तो मैं एक स्पेशल माइंड मैप बनाऊंगी क्लास में, टू प्राइमरी टू सेकेंडरी टू टर्शरी, उसको कहते हैं ग्राफियन फॉलिकल. और जो बर्स्ट होने के बाद बचता है कॉर्पस लूटियम, फाइनली बचता है कॉर्पस एल्बिकन्स. अंडरस्टूड? तो ये रहा प्राइमोर्डियल, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, थीका एक्सटर्ना, थीका इंटरना, ये सब पढ़ाना था. 1 घंटा खत्म होने को आया है, पर ये सब मुझे आपको पढ़ाना था, राइट? कमेंट सेक्शन में यस नाजनीन, यस आ जाओ. तो अब फर्दर डेवलपमेंट ऑफ ओवेरियन फॉलिकल्स एंड देयर सिक्रीशन ऑफ ईस्ट्रोजन्स एंड इनहिबिन, किसका काम होता है, और LH क्या करवाता है? बन गया ना सब कुछ, तो LH करवाएगा बर्स्ट. बर्स्ट होकर क्या हो जाएगा? रिलीज ऑफ ओवरी. इज दैट क्लियर? राइट. तो ईस्ट्रो, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है बेटा, इनफैक्ट मैं ये सब इरेज कर रही हूं. ये सबसे प्रोजेस्टेरोन और ईस्ट्रोजन और इनहिबिन के फंक्शंस पे क्वेश्चंस आने वाले हैं, राइट? आ जाओ. मैम आप पर्टिकुलर बच्चों के नाम लेती हैं, अंकित मैं भी आपकी क्लास करता हूं हमेशा, ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसे स्कूल में होता है, अगर यहां भी वही हो रहा है तो बुरा लगता है. मेरे प्यारे अंकित, एक्चुअली होता क्या है, कुछ बच्चे ना बहुत रेगुलरली आ रहे हैं तो उनका नाम एकदम मुझे याद रह जाता है, दिख जाता है. ऐसा बिल्कुल नहीं है, इनफैक्ट ऐसा इसी के अगेंस्ट तो वेदांत तो हुआ है, और यही मेरी कोर फिलॉसफी भी है. सो माय डियर अंकित, कल से आपका नाम जरूर लिया जाएगा. यस एवरीबॉडी, ओके राजेंद्र, अलीशा, कैफ, 9 PM, ओके कैफ, अवदीबा, अब साहू, साहू आपका नाम भी ले लिया, अच्छा नाम लेते हैं चलो थोड़ी देर. प्रियंका, जयस्वर, सोनल, श्रेया, धीरेन्द्र, गोल हंटर, दिवांशु, नैन्शी, यश डोम्बाले, रफीदा, पलक, प्रियंका. अब देखो इतनी जल्दी जा रहे हैं, मेरे से पढ़े ही नहीं जा रहे हैं, अब इतनी जल्दी जा रहे हैं, मैं नहीं पढ़ पा रही. बट आई विल इंडिविजुअली, आप कमेंट करिए, इंडिविजुअल कमेंट को लाइक हार्ट बनाना और कमेंट करना मेरा काम होगा. डन बच्चों, डन डन डन, पक्का प्रॉमिस. क्या आपने नोटिस किया कि मैं आपके ईमेल्स का और मैं आपके टेलीग्राम्स का वापस जवाब दे रही हूं? यस, ओके चलो आ जाओ. तो ईस्ट्रोजन पे आ जाओ, वेरी इंपॉर्टेंट, आ जाओ ईस्ट्रोजन्स पे, पे अटेंशन. प्रमोट डेवलपमेंट एंड मेंटेनेंस ऑफ द फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स, फेमिनिन सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स, प्रोटीन एनाबॉलिज्म, राइट? सब कैटाबॉलिज्म इज ब्रेक डाउन, प्रोटीन्स को डेवलप करवाएगा. इनिबिट रिलीज ऑफ GnRH, FSH, LH, ये है आपका फीडबैक. ईस्ट्रोजन बढ़ेगा, GnRH कम होगा, FSH कम होगा, और LH भी कम होगा. ये भी वही कर रहा है. इज दैट क्लियर? बट इसका एक और इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट काम है एंडोमेट्रियम. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट काम है एंडोमेट्रियम. मेमोरी ग्लैंड्स की भी डेवलपमेंट करवाता है, पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है. सिर्फ एक चीज याद रखिएगा, एंडोमेट्रियम, राइट अंकित? बिल्कुल, अब खुश हो जाओ, अब खुश हो जाओ.
एक दिन हम सिर्फ एक दूसरे से इंटरेक्शन का सेशन रखेंगे. इनहिबिट्स रिलीज ऑफ FSH एंड टू अ लेसर एक्सटेंट LH इनहिबिट करेगा. रिलैक्सिन एक सबसे इंपॉर्टेंट हार्मोन है. इनहिबिट्स कॉन्ट्रैक्शन ऑफ यूट्राइन स्मूथ मसल्स. इंक्रीजेस फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ प्यूबिक सिम्फाइसिस. आपने एक मूवी देखी है, वो साउथ के सुपरस्टार है ना रजनीकांत, उनकी मूवी आई है जिसमें वो रोबो बने हैं, चिटी रोबो, और वो एक डिलीवरी में हेल्प करते हैं. याद करो, चिटी रोबो एक डिलीवरी में हेल्प करते हैं. यस, तो चिटी रोबो जब डिलीवरी में हेल्प करते हैं तो वो प्यूबिक सिम्फाइसिस एक बोन होती है राइट बिटवीन द टू लेग्स की, जो बोन होती है उसको मूव करते हैं सो दैट रिलैक्स कर पाए बॉडी फॉर चाइल्ड बर्थ. राइट, सर्विक्स मूव करना चाहिए ड्यूरिंग लेबर, रिलैक्स करना इज द काम ऑफ रिलैक्सिन. सो आई थिंक वी कैन एंड टुडेज क्लास हियर बिकॉज टाइम हो गया है. बिकॉज ये जो है ना, ये मैं आपको बहुत डिटेल में कराऊंगी अलॉन्ग विद द लेयर्स ऑफ द एंडोमेट्रियम. ये मैं जल्दी में नहीं कराऊंगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. इसमें से 500% MCQs आएंगे. बट आई थिंक कैन आई कीप ह्यूमन रिप्रोडक्शन क्लास टू? आई थिंक मुझे लग रहा था आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन स्ट्रांग है, पर मुझे लगता है मुझे ह्यूमन रिप्रोडक्शन क्लास टू लेनी चाहिए. स्पेशली ICSI ZIFT और गिफ्ट वाली क्लास जरूर लेनी चाहिए. ये और थीका एक्सटर्ना, थीका इंटरना, कोरोना रेडिएटा, क्यूमुलस उफोरस, ऐसी टेक्निकल चीजें आपको करवानी है. सो आई एम थिंकिंग आई शुड हैव ह्यूमन रिप्रोडक्शन क्लास टू. गाइज, यू हैव टू लाइक शेयर सब्सक्राइब वंस प्लीज, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली एक लाइक तो बनता ही है. सो गाइज, इफ यू रियली वॉन्ट ऑल इंडिया रैंक वन नीट ऑल्सो, हमारा एक ऑसम ऑसम क्रैश कोर्स चलता है. आपको पता है, मैं आपको बता चुकी हूँ, VDCC इज द कोड. यू गेट इट फॉर जस्ट ₹12,000 एंड माइक्रो कोर्सेस. बट सबसे इंपॉर्टेंट है यार, एक लाइक शेयर सब्सक्राइब. कैन ईच वन ऑफ यू टेल वन ऑफ योर फैमिली फ्रेंड्स, वन ऑफ योर जूनियर्स, वन ऑफ योर सीनियर्स, समबडी. यस, आपका नाम ले लिया, पवन चौहान लीजिए. डन. 790 लाइक्स गाइज, वेरी फ्यू लाइक्स रिमेनिंग. प्लीज आज अगले घंटे में 1000 लाइक्स प्लीज. यस, बाय बाय, टेक केयर, एंड 9 PM सुपर बम्पर क्लास, यू कैनॉट मिस. 9 PM टूडे आई वॉन्ट एवरीबडीज अटेंडेंस इन द क्लास. Right, we will teach you how to study NCERT, get it marked line by line. So 9 PM sharp today, you have to attend the class. Bye, I will immediately reply back to all your Telegram groups. Bye, thank you so much, we had a great class today. Bye kids, thank you. Don't forget to like, share and subscribe. Yes, bye.